मेरा भाई जा रहा, कुछ बदतमीजी करेगा उड़ जाएंगे। बचपन याद आ रहा है ना मेरे, वहाँ लाठियों से घास तोड़ दी तो भी डीला मार के इनको भी उड़ाओगे। उड़ा। हाँ, कुछ जानवर होते हैं जिनसे प्यार होता है, तो वो यही है जो कि बहुत अच्छे लगते हैं। जूम करके दिखाएं मैंने पास से। भाई देखो 2 जोड़े हैं जो निकल रहे हैं, जा रहे हैं आराम आराम से। इनकी आवाज मुझे बहुत हगा है यार, हगा है हगा है, अंडा नहीं दिया। देखो उड़ रहे उड़ रहे, देखिए कितने प्यारे लग रहे भाई। पूरा फुटेज खराब कर दी जाके भाई।